हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? होप यू आर ऑल फिट एंड फाइन एंड स्टडिंग वेल. सो वेलकम टू अनदर सेशन ऑफ वीडियो. टुडेज टॉपिक इज़ एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक फ्रॉम CSIR पॉइंट ऑफ व्यू. इट्स इकोलॉजी इक्विलिब्रियम थ्योरी ऑफ आइलैंड बायोजोग्राफी. इट वॉज प्रपोज्ड बाई मैकार्थर एंड विल्सन इन 1960s. सो ETIB, almost every time an important question is asked from this topic, either in part B or part C. This is very simple. As the name suggests, there are two keywords, equilibrium and island. So this theory is related to island and speaks something, talks something about equilibrium of species, biogeography. So, species diversity is a function of size of island and distance of island. Distance of island from where? From mainland. Suppose this is a mainland. From where species will migrate, and this is an island. This is small island, this is a big island. Similarly, this small island is another two islands, bigger and smaller farther. So together we will talk about the effect of distance, that is isolation. Distance, this distance is less. These two islands are equidistant from the mainland, but they differ in the size. Whereas these two islands are differing in their sizes, though they are farther away, they are farther from the mainland. So I will speak about the two aspects separately. First, talk about the distance, leave the size. Now, see, when the species will migrate, it is easier for them to reach the nearer islands. So these islands will be very soon they will be occupied by the immigrants, whether the island is large or small, since they are located close to the mainland. Being smaller in size, less number of species will come here, and since more resources are available at the larger island, so it is preferred target for the species to arrive. Now, at the same time, there are two aspects. One is immigration, and second is extinction. See, now we have spoken about distance. Now, let's talk about the size of the island. What do you think, on which island the species will arrive in large numbers? Naturally, on the bigger island, because the large size provides ample resources, less competition, there are more niches available for the species, whereas in the smaller island, very soon the niches are filled. So once the island becomes full, then extinction of species starts happening. Immigration is taking place, then extinction is also taking place. This takes place in both the islands, but in smaller island it is a quicker phenomenon. Now, what do you think, if the relation between immigration and size of the island is proportional? As I told you, the species will prefer to reach the larger island, but do you think, is it directly proportional? Will they keep on coming to the island? No. At certain point of time, when all the resources are utilized, then
the competition will set in, and then what will happen? The species number will become constant. The composition will change, but the number will remain constant. Species area relationship. The equation is S is equal to C multiplied by A raised to the power Z, where S is the species number, A is the island area, C is a constant measuring number of species per unit area, and Z, very important, the power is change in species composition per unit area. No time factor is involved, it is not a rate. Turnover rate we will study separately. This is just change in species composition per unit area. So, it becomes a linear plot when we take the log of this equation. So, it becomes log S is equal to log C plus Z into log A. So, this is the species area relationship. Then species isolation relationship or island mainland distance relationship. Now, let us study this with the help of this graph. On x axis, number of species are shown. On y axis, on one side, left side, rate of immigration, that is colonization, whereas on the other side, rate of extinction. As I told you, when species are coming on an island, irrespective of the size, once the island becomes full, then automatically the weaker ones will be eliminated and the stronger ones will remain there, because more and more species are coming. Aisa to hai nahi ki island agar full ho gaya to aur species aayenge nahi, ek barrier aa gaya unke liye. To bahut dhyan se sochne wali baat ye hai ki jab pura island bhar jata hai aur naye aana chah rahe hain to kahan par aayenge naye, kahan aayenge, wo jagah banayenge aane ke liye, rahenge to kuch to hatenge wahan se, yani immigration bhi ho raha hai, extinction bhi ho raha hai. अगर आपको ये ग्राफ समझ आ जाता है तो आपका ये कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, और ज़्यादातर क्वेश्चंस इसमें से ग्राफ बेस्ड ही आते हैं. तो बहुत ध्यान से इस ग्राफ को आप समझिए. देखिए, जब स्पीशीज़ जीरो है, यहाँ से आप देखिए स्पीशीज़ बढ़ रहे हैं ना, नंबर ऑफ़ स्पीशीज़ बढ़ते जाएंगे, यहाँ जीरो है. इसी तरह रेट ऑफ़ इमिग्रेशन यहाँ से अगर हम स्टार्ट करें जीरो है, यहाँ एक्सटिंक्शन ज़ीरो है. अब देखिए, जब स्पीशीज एक भी नहीं है उस आइलैंड पे, तो क्या होगा? जो इमिग्रेशन है, देखिए कितना हाई है कहाँ से, लेकिन धीरे धीरे वो ग्राफ नीचे आ रहा है. तो जैसे जैसे स्पीशीज नंबर बढ़ेंगे, इमिग्रेशन का रेट कम होता जाएगा, विच इज़ ट्रू लॉजिकली, कि जैसे जैसे स्पीशीज बढ़ रहे हैं तो जिस स्पीड से आके इमिग्रेट हो रहे थे और रह रहे थे, उतनी रेट नहीं रह जाएगा. अब जो नियर या क्लोज टू मेनलैंड हैं, वो आइलैंड्स, वहाँ पर इमिग्रेशन रेट ज़्यादा होगा. तो आप देखिए ये ग्राफ, ये यहाँ पर रेट इसका ज़्यादा है कंपेयर टू डिस्टेंट या फार फ्रॉम मेनलैंड. अब आप इसको समझिए, इमिग्रेशन जो नियर या क्लोज टू आइलैंड है, उन आइलैंड्स पर इमिग्रेशन रेट ज़्यादा होगा, और जो दूर के आइलैंड्स हैं वहां पर कम होगा. एक चीज ये क्लियर है. अब यहां पर जैसे जैसे स्पीशीज कंपोजिशन बढ़ रहा है, वैसे वैसे क्या हो रहा है, इमिग्रेशन रेट आप देखिए कम होता चला जा रहा है, कम हो रहा है, चाहे नियर वाला है चाहे लार्ज वाला है. अच्छा, जब स्पीशीज नहीं थे यहाँ पर, तो एक्सटिंक्शन होने का तो सवाल ही नहीं है. क्या कौन एक्सटिंक्ट होगा जब कोई था ही नहीं? तो एक्सटिंक्शन रेट कितना कम है शुरू में. जैसे जैसे स्पीशीज नंबर बढ़ते चले जाएंगे, आप देखिए एक्सटिंक्शन रेट भी बढ़ता चला जा रहा है. अब अगर हम साइज की बात करें,
तो स्मॉल आइलैंड पे एक्सटिंक्शन रेट ज़्यादा है और लार्ज आइलैंड पे एक्सटिंक्शन रेट कम है, जैसा कि ये ग्राफ बता रहा है। ये देखिए स्मॉल आइलैंड और ये लार्ज आइलैंड, तो रेट ऑफ एक्सटिंक्शन में डिफरेंस है। क्यों डिफरेंस है? क्योंकि स्मॉल आइलैंड पे क्या होगा, कंपटीशन स्टिफ हो गया तो रिसोर्सेज अब बचे नहीं, जो वीकर हैं वो एलिमिनेट हो जाएंगे। लेकिन लार्जर पे तो ज़्यादा स्पीशीज़ हैं, तो ज़्यादा स्पीशीज़ हैं, ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, इसलिए ज़्यादा स्पीशीज़ हैं, ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, इस वजह से रेट ऑफ एक्सटिंक्शन भी कम होगा। तो इमिग्रेशन डिस्टेंस पे निर्भर करता है और एक्सटिंक्शन साइज पे निर्भर करता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि एक्सटिंक्शन का क्लोजनेस और फार अवे से कोई संबंध नहीं, बिल्कुल संबंध है। अगर कोई क्लोज आइलैंड है तो वहाँ पर आप एक्सटिंक्शन देखेंगे कम होगा, बिकॉज ऑफ रेस्क्यू इफेक्ट। स्पीशीज फ्रॉम मेनलैंड विल कम एंड रेस्क्यू द पॉपुलेशन फ्रॉम गेटिंग एक्सटिंक्ट। इसी तरह अगर आप सोचते हैं कि इमिग्रेशन का केवल डिस्टेंस से मतलब है और साइज से मतलब नहीं है, ना, इमिग्रेशन का साइज से भी मतलब है। टारगेट इफेक्ट जिसे कहा जाता है, द लार्जर आइलैंड्स आर फेवरेबल टारगेट्स, तो स्पीशीज वहाँ जाना पसंद करते हैं। तो दोनों चीज़ें दोनों के लिए हैं, इमिग्रेशन डिस्टेंस और साइज, सेम वे एक्सटिंक्शन साइज और डिस्टेंस। अब हम ये देखते हैं कि ये जो इमिग्रेशन की ब्लू लाइन है नीचे जा रही है और एक्सटिंक्शन की येलो लाइन है इधर से ऊपर जा रही है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे दो पॉइंट्स हैं इमिग्रेशन के, इनको अगर आप लेकर आएंगे तो एक्सटिंक्शन के दोनों पॉइंट्स इनसे नीचे मिलेंगे। ये जो दो पॉइंट्स आपके यहाँ पर हैं, एक्सटिंक्शन के दोनों पॉइंट्स नीचे हैं। रेट ऑफ एक्सटिंक्शन हमेशा नेचर में इमिग्रेशन से कम ही होगा, क्योंकि कोई भी स्पीशीज बचाए रखता है अपना अस्तित्व जब तक बचा सकता है, प्लस मोर इमिग्रेटिंग इंडिविजुअल स्पीशीज आर हेल्पिंग देम नॉट टू बिकम एक्सटिंक्ट। तो इसीलिए ये रेट जो है हमेशा कम होगा इमिग्रेशन की। अब देखिए लाइंस कहाँ ये क्रॉस कर रही हैं, इमिग्रेशन वाली या कोलोनाइजेशन वाली और एक्सटिंक्शन वाली। सबसे पहले हम देखते हैं, ये देखिए ये है फार एंड एस एफ, यानी स्मॉल एंड फार, ये रहा स्मॉल आइलैंड और फार आइलैंड। यानी नंबर ऑफ स्पीशीज सबसे कम कहाँ होंगे, स्मॉल आइलैंड विच इज़ फार्दर फ्रॉम मेनलैंड, उसके बाद और सबसे ज़्यादा कहाँ होंगे, सबसे मैक्सिमम स्पीशीज है लार्ज आइलैंड नियर टू द मेनलैंड। अब आप लॉजिकली सोचिए, बिल्कुल सही है, लार्ज भी है नियर भी, तो सबसे ज़्यादा स्पीशीज वहीं होंगे। फिर इन दोनों के बीच में आते हैं स्मॉल नियर और लार्ज। तो इस पॉइंट पर क्या होगा, इस आइलैंड पे, इन पॉइंट्स पे क्या हो रहा है जहां पर ये लाइंस मिल रही हैं, यहां पर क्या है, दोनों रेट्स मिल गए, यानी जिस रेट से स्पीशीज इमिग्रेट कर रहे हैं उसी रेट से एक्सटिंक्शन हो रहा है। तो इक्विलिब्रियम स्पीशीज, सपोज आप इसको ऐसे समझिए, अगर आप ए बी सी डी ई, फाइव अल्फाबेट्स हैं, फाइव स्पीशीज हैं ये एक आइलैंड पे, फाइव ही रह सकते हैं। अगर किसी और को आना है, इसमें से अगर डी एक्सटिंक्ट हो जाता है तब आएगा एफ, लेकिन स्पीशीज तो अभी भी फाइव हैं, कंपोजिशन चेंज हो गया। अगर इसमें अगर फिर किसी और को आना है, जी को आना है, तो बी एक्सटिंक्ट हो जाएगा, रहे फिर भी फाइव के फाइव। तो कहने का मतलब ये है, दस ये इक्विलिब्रियम नंबर पर क्या होता है, स्पीशीज नंबर रिमेन सेम बट द कंपोजिशन चेंजेस, वो इक्विलिब्रियम नंबर ऑफ स्पीशीज होता है। अब किस रेट से वो चेंज हो रहे हैं, तो मैंने एक एक बता दिया कि एक ने एक को रिप्लेस किया, ऐसा तो होता नहीं कि हर हर
ईयर कितने रिप्लेस हो रहे हैं, उसको कहेंगे टर्नओवर रेट। वो आप कैसे निकालेंगे, आपने यहाँ तो निकाला ये इक्विलिब्रियम नंबर ऑफ स्पीशीज, अगर आपको रेट निकालना है तो रेट निकालने के लिए आप हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर ये ड्रॉ करिए, ये आपको रेट देंगे, जिसकी लाइन देखिए सबसे ऊंची है वाई एक्सिस पे, उसका टर्नओवर रेट सबसे ज्यादा है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट इसका है टर्नओवर रेट का, यानी जो स्मॉल और नियर है वहां पर टर्नओवर रेट चेंज इन स्पीशीज कंपोजिशन पर यूनिट ऑफ टाइम वो सबसे ज्यादा है, क्योंकि वो स्मॉल भी है और नियर भी है, जल्दी छोटा है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज है नहीं, इसलिए जब नियर है तो दूसरे स्पीशीज़ आए तो किसी को तो एलिमिनेट होना पड़ेगा, तो यहाँ पे टर्नओवर रेट आपका हमेशा ज़्यादा रहेगा। सो स्पीशीज टर्नओवर इसमें क्या है, नंबर ऑफ स्पीशीज जैसा मैंने अभी बताया डज नॉट चेंज, नंबर नहीं चेंज होगा, रादर द कंपोजिशन ऑफ दो स्पीशीज ऑन द आईलैंड चेंजेस। मैंने आपको अल्फाबेट्स का एग्जाम्पल लेके बताया, वैसे ही केवल कंपोजिशन चेंज होगा, स्पीशीज नंबर उतने ही रहेंगे। द रेट एट विच वन स्पीशीज इज लॉस्ट एंड अनदर टेक्स इट्स प्लेस। सो स्पीशीज टर्नओवर में आपको दो चीजें याद रखनी हैं, पहला नंबर डज नॉट चेंज, नंबर ऑफ स्पीशीज डज नॉट चेंज, ओनली कंपोजिशन चेंजेस। अगर उस आइलैंड पे 20 स्पीशीज हैं तो 20 ही रहेंगे, वो 20 कौन से रहेंगे, कौन से एक्सटिंक्ट होंगे वो डिपेंड करेगा, और उस आधार पे कंपोजिशन चेंज होती रहेगी। अब जो एक्सटिंक्ट हो गया जरूरी नहीं है कि दोबारा मेनलैंड से वो आ नहीं सकता, बिल्कुल आ सकता है। फिर द रेट एट विच वन स्पीशीज इज लॉस्ट एंड अनदर टेक्स इट्स प्लेस, उसको कहते हैं टर्नओवर रेट। द रिलेशनशिप अमंग टर्नओवर रेट ये है, जो स्मॉल और नियर है, जो आइलैंड पास में है मेनलैंड की और छोटा है साइज में, वहाँ पर जल्दी जल्दी कंपोजिशन बदलेगा क्योंकि पास में है, और एक्सटिंक्शन भी होगा क्योंकि स्मॉल है। इसी तरह जो स्मॉल है और फार है वहाँ पर फिर नेक्स्ट टर्नओवर रेट, और सबसे कम टर्नओवर रेट कहाँ है, जो लार्ज और फार है। जो लार्ज और फार है वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ लार्ज है, रिसोर्सेज हैं, पहुँचना मुश्किल है, तो इसीलिए वहाँ पे बहुत जल्दी टर्नओवर नहीं होता स्पीशीज का। सो दिस वाज ऑल अबाउट दिस थ्योरी ऑफ इक्विलिब्रियम आइलैंड बायोजोग्राफी, इट इज़ इम्पॉर्टेंट, एंड ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चंस। In the next video, we will discuss a short quiz on the same topic. Till then, stay safe and healthy. Thank you.